Hi friends, welcome to the Anand Academy, a new class. आज आम आरंभ करूँ साइंस क्लास 1 जोटा कि बेसिक साइंस सिटी एंट्रांस ओटीईटी एंट्रांस फॉरेस्ट गार्ड रेलवे ग्रुप डी पाई मध्य गुरुत्वपूर्ण। तो चलतु आज साइंस क्लास 1 पदार्थ एवं यार रूपांतरण एम पढ़ा पदार्थ कौन या केते प्रकार एवं यार रूपांतरण क्यों अवस्था क्यों अवस्था को पदार्थ रूपांतरण होची से अवस्था आम पढ़ा। तो चलतु आरंभ करवा। फास्ट है पदार्थ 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 कौन फास्ट क्वेश्चन आसूची पदार्थ कौन एवं तार ता केउ अवस्था आम मिले ताहा केउ केउ अवस्था आम पाई। मुख्यतः पदार्थ को आम तीन अवस्था पाई। मुख्यतः पदार्थ को आम तीनो अवस्था पाई। पदार्थ को आम तीनो अवस्था पाई। कौन कौन कठिन पथर इटा लुहा तंबा ये सब है कठिन। 2 नंबर आसला तरल जो किरोसिनी पानी पेट्रोल तेल ये सब है तरल और अन्यटी है गैसीय गैसीय अवस्था आम पाई। जोटा वायु अम्लजान उद्जान एगुड़िक गैसीय अवस्था आम पाई। तो आम देखा एम भितर पार्थक्य कौन अच्छी एम भितर पार्थक्य कौन रही कठिन तरल आउ गैसीय मध्य पार्थक्य कौन रही। फर्स्ट पॉइंट 1 कठिन पदार्थर उभय आकार एवं आयतन कठिन पदार्थर उभय आकार एवं आयतन उभय रही थाए। माने जदि गोटे इटाटे गोटे जगह रखा तो आम जानूँ इटार आकार किपरि ना क्यूबॉइड आयत घन परी से स्थान में आम अन्य किसी रखिपर ना से तार आयतन माने से किछि जगह बा किछि स्थान अधिकार करिवो सेटा होची तार आयतन से जी स्थान अधिकार करिवो सेटा होची आयतन। जदि गोटे एग्जांपल नेबा गोटे पात्र में पानी अच्छी से पात्र जदि आम गोटे इटा आनी रखिदबा जदि पूर्ण पात्र रे तो सेथिरु किछि पानी बाहरी जीवो सेथिरु किछि पानी बाहरी जीवो। तो जल जो जल किसी जगह अधिकार करथिला स्थान अधिकार से जगह इटा आसीगला माने इटाटा से पानी जी तार आयतन से पानी बाहर को काढ़ीदेव। यहाँ हूँ एथर आम जानू जे गोटे इटा बा गोटे कठिन पदार्थ किसी आयतन रही है। आकार आम जानूँ जे गोटे स्पीयर हो पारे वृत्त गोलक भली रही पारे किंबा इटा आयत घन पर रही पारे कि सिलिंडर पर रही पारे। तो कठिन पदार्थर कौन अच्छी उभय आकार एवं आयतन अच्छी। आउ तरल पदार्थर कौन थाए केवल आयतन थाए केवल आयतन थाए आकार न थाए। केमिति ये देखो ये पानी थिला इठी गोटे इटा आनी रखीदे तो से जगह जो इटा रहीगला से ही जगह थी पानीटा बाहर को चलीगला माने से पानीटा किसी जगह अधिकार करथिला ताकू जगह मिलला नहीं बा स्थान मिलला नहीं ताकू रहबा पई तारो आयतन जेतिकी दरकार सेतिकी स्थान मिलला नहीं सेति पई से बाहर को चलीगला। एथुर हम कोन जानू जे तरल पदार्थर आयतन रही थाए। आउ एही तरल पदार्थ को गोटे टांकी रे अछि मु कोन कली गोटे सिलिंडर पात्र रे ग्लास रे भर देली तो से ग्लास रो आकार धारण कला प्रथमे टांकी रो तापर ग्लास रो जदि माठिया रखिद माठियार आकार धारण करिवो एथिपई तरलर कौनसी निर्दिष्ट आकार न थाए। आसीगला तृतीय गैसीय पदार्थ तृतीय आसीगला गैसीय पदार्थ कौन यार आकार भी न थाए आयतन थाए आकार किंबा आयतन न थाए आकार किंबा आयतन न थाए। फास्ट पॉइंट आसीगला आकार आयतन। एबे जिबा नेक्स्ट सेकंड पॉइंट सेकंड पॉइंट कौन आम जानी गोटे कठिन पदार्थ गोटे बोर्ड गोटे अच्छी आउ किछि पानी अच्छी गोटे जगार है ये जो सीमेंट अच्छी यहाँ कि काठ बोर्ड जहाँ भी था यहाँ कौन या भर को आम हाथ पुरई पारिबा नहीं। आउ गोटे स्थान कौन अच्छी वायु अच्छी जल अच्छी और कठिन पदार्थ अच्छी
तो कठिन पदार्थ काठ सीमेंट ये सब आम हाथ काठ देकी आम भात भितर को प्रवेश कर पारिबा नहीं, किंतु पानी भितर को पारिबा और वायु भितर को संपूर्ण पारिबा। तो किंतु आम जल भितर को हाथ पसाई पारिबा, वायु भितर को हाथ पसाई पारिबा, कठिन को पारिबा नहीं। किंतु जल रे आम जदि हाथ एमती हलैबा ताहले जल आमको किछि फोर्स पकेइबो, किछि बल रे आमको कोन करबो हाथटा स्लो हो जिवो, किंतु वायु रे स्पीड हबो। ता माने होछि कठिन पदार्थ कहीं आमको से बलटा केमिति पकाए, कठिन पदार्थ कौन जो अणु गुड़िक अच्छा जो कणिका गुड़िक अणु गुड़िक अच्छा से परस्पर लगी लगी रही था, तेणु आम से भितर को हाथ पुराई पारू ना, आ जल कौन टे छाड़ी था तो आम हाथटा भितर को पुराई पारू। आठे कौन एपट पूरा बहुत डिफरेन्स था, डिफरेन्सटा बहुत माने एमानकर व्यवधान सर्वाधिक, वायुर सर्वाधिक मध्यम और यार सर्वनिम्न, से आम कठिन पदार्थ हाथ पुराई पारू ना। तो सेकेंड आसला कौन अणु मानक मध्यरे व्यवधान, एथिरेला सर्वनिम्न व्यवधान बोले दूरता, सर्वनिम्न मध्यम धरणर मध्यम और एटा हला सर्वाधिक। तो मध्यम माने कठिन ठू अधिक तरल ठू कम, मध्यम माने कौन तरल ठू गैसीय ठू कम व्यवधान किंतु एठारू अधिक व्यवधान रही था। नेक्स्ट एटा फर्स्ट पॉइंट, सेकंड पॉइंट, थर्ड पॉइंट। थर्ड पॉइंट कौन आसीबो ना, जेहेतु एठारे कौन हला अणु मानक मध्यरे कठिन रे एमिति लागी लगी रहले, कठिन तरल रे कौन हला टिके चाड़ी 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 रहले, और गैसीय रे कौन हला कठिन। तो एमाने लागी लागी रहंती बा सेमानकर मध्य रे व्यवधान हला सर्वनिम्न, तेणु तंगा मानकर कोन आकर्षण बलटा सर्वाधिक रही थाए। अणु अणु मानक तीन नंबर पढ़ला अणु अणु मध्य रे आकर्षण बल, अणु अणु मध्य आकर्षण बल कोन सर्वाधिक, कहीं की लागी लागी अछंती जाकी हेकी अछंती, पूरा कम स्थान रे अछंती। तरल रे कौन मध्यम माने अणु मध्य आकर्षण बल सर्वाधिक, मध्यम माने एठारू किछि कम, आउ सर्वनिम्न गैसीय सर्वनिम्न माने याठू किछि अधिक थिबो। जेमिति हमर पड़ोसी वाले पड़ोसी जो थांती घर पाखरे सेमानक सहित हमर रिलेशन कौन टिके जो माने लागी लागी रही थांती टिके अधिक कनेक्शन थाए, आउ जो माने टिके छाड़ी छाड़ी था कम। आउ यदि आम गाँटा गाँ मझी रे अछि आम घरटा, जो माने गाँर एंड रे थांती सेमानक सहित हमर रिलेशन टी कम थाए, बहुत कम थाए। तो जो माने लागी कि आम संग रही थांती, जो माने लागी लागी थांती, जो माने पाखरे थांती तांकर आकर्षण बलटा सर्वाधिक थाए, जो टिके छाड़ी कि मध्यम मध्यम सर्वनिम्न। नेक्स्ट तीनटा पॉइंट गला। नेक्स्ट चतुर्थ पॉइंट देखिबा कठिन तरल एवं गैसीय। फोर्थ पॉइंट कौन संकोचन एवं प्रसारण। फोर्थ पॉइंट आसला कौन संकोचन एवं प्रसारण। संकोचन प्रसारण कौन, संकोचन माने टिके जाकी रहिबाटा और प्रसारण माने फुली जिबाटा बड़ हो जिबाटा। संकोचन प्रसारण कठिन रे कौन सर्वनिम्न, कहीं अणुगुड़ाक लगी लगी रही फांका स्थान प्राय न थाए कि बहुत कम थाए, तो से संकोचन कि प्रसारण अधिका हो पारती नहीं। तरल तुलना करवा टिके टिके मझिरे स्थान अच्छी, तो से कौन करेंगे किसी स्थान संकोचन हो पार, एवं गैसीय पूरा कौन बहुत दूर दूर अच्छी, तो एमान मध्य फांका स्थान अधिका अच्छी, कारण से अणुगुड़िकर जो कौन अच्छी व्यवधान अच्छी सेटा अधिक, तेणु से अधिक संकोचन और प्रसारण होता, कारण तांकर अणु मध्य आकर्षण बल कम थाए। सर्वनिम्न मध्यम सर्वाधिक माने कठिन पदार्थ संकोचन प्रसारण कौन होता है सर्वनिम्न होता है, तरलर संकोचन पदार्थ मध्यम और यार गैसीय सर्वाधिक
होई थाए। नेक्स्ट 5th पॉइंट है संपीड़न। गोटे मन रखु संपीड़न माने कंप्रेशन, ये इंपोर्टेंट जिनस, ये गोटे इंपोर्टेंट। तो संपीड़न माने है गोटे जिनिस को कंप्रेस माने संकुचित करके, बहुत संकुचित करके रखी हेब, किंतु कठिन को आम कौन बेसी किसी संकुचित करि परिबा नहीं। तो ये संपीड़न धर्म, तो ये संपीड़न धर्म देखाए नहीं, संपीड़न नहीं। एणु जदि आम आपको संकुचित करवा किसी बल प्रयोग करवा, ये भांगी जाए, कौन करे भांगी जाए, ये भांगी जाए। और तरल रे बहुत कम होता है, बहुत कम संपीड़न हुए, संपीड़न हुए किंतु खूब कम, माने आम तरल रे हुए बोली कहि परिबा नहीं, खूब कम है, स्टार दी दिया गला। और गैसीय रे संपीड़न होता है, कारण संपीड़न कहीं हुए, संपीड़न कहीं हुए कारण यार जो अणुण मध्य दूरता सर्वाधिक होता है, एणु यहाँ संपीड़न व संकुचित करके रखा जाई पारे। तो यार सबुठ मुख्य पॉइंट होची एग्जांपल दुईटा, यार संपीड़न धर्म रक्षा करे, संपीड़न संपीड़न धर्म रक्षा करे बा देखाए। यार एग्जांपल होची कौन सीएनजी आम जो घरे आउ एलपीजी जो घरे आम गैस रोषे करने व्यवहार करूँ सेटा से कौन होता है, जदि आम से गैस टांकी को जदि धीरे धीरे हलैबा टिके तो से पानी जमी हलैले जमी खल खल टाइप गोटे साउंड हुए, सेमती साउंड होता है। तो सीएनजी कौन कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। एलपीजी कौन लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, माने कंप्रेस, जब कंप्रेस कले ये कौन हो जाए गैसटा लिक्विड हो जाए है। और यहाँ कौन लिक्विफाइड ऑटोमेटिक से दे दी लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। तो ये दुईटा कौन संपीड़न धर्म को रक्षा करे, गैसीय पदार्थ से संकुचित हो रही पारे, से संकुचित हो रही पारे। यहाँ है पदार्थर तीनोटी अवस्था विषय सबू पॉइंट, 5टा पॉइंट विषय आम डिस्कसन कले। तो चलते आगे बढ़ा, आगे अच्छी कौन पदार्थर अंतः रूपांतरण। ये तीनोटी अवस्था जो अच्छी कठिन, कठिन तरल और गैसीय, ये तीनोटी अवस्था जो अच्छी से अवस्था मध्य कौन कौन माने केमिति रूपांतरण होची, गोटे अवस्था रु नेक्स्ट अवस्था को केमिति जीवा आसीबा करूची ता विषय आम पढ़ा। नेक्स्ट एथिपाई गोटे डायग्राम आमको ड्र करने को पड़ो, गोटे डायग्राम आम कौन कहले 3टा अवस्था भितर आमको गति करवा, 3टा अवस्था भितर आम गति करवा। कौन कौन कठिन, टिके साइड लिखा, कठिन तरल गैसीय, कठिन तरल गैसीय। खाता पेन बाहर करके शीघ्र यहाँ शीघ्र रेडी हूँ। कठिन तरल और गैसीय, तो आम जाचु आम कठिन पदार्थ भी देखीजु, तरल पदार्थ भी देखीजु, गैसीय पदार्थ भी देखीजु। तो आम फास्ट देखा कठिन पदार्थ को तरल पदार्थ को रूपांतरण केमिति हेउछि। आम देखीचु बरफ, आम देखीचु बरफ, बरफ को आम ताप देले से कौन होता है जल होता है, और जल को पुणी ताप देले से कौन हुए गैस होता है, बाष्प हुए, बाष्प हुए। तो कौन यह एक कण ताप शोषी प्रक्रिया, से कौन करुच्ची ताप शोषण कर। यह एक कठिन रु तरल अवस्था है गोटे ताप शोषी प्रक्रिया। कौन प्रक्रिया कठिन रु तरल हवाटा गोटे ताप शोषी प्रक्रिया। तो फास्ट आम आतीगला कठिन रु तरल, यह कौन फास्ट पॉइंट है ताप शोषी प्रक्रिया, यह एक ताप शोषी प्रक्रिया। तो ताप यार दुईटी प्रक्रिया, कठिन रु तरल हवा जो प्रक्रिया हुए ताकू कहा जाए तरलन, ताकू कहा जाए तरलन, एवं ताकू कहा जाए तरलन। एवं जो प्रक्रिया रे, एवं जो प्रक्रिया रे कौन हुए जो किसी निर्दिष्ट तापमात्रा, कठिन गोटे निर्दिष्ट तापमात्रा रे
तरल परिणत हुए से निर्दिष्ट तापमात्रा तरलनटा है तरलन बा या कहुए गलन भी कहुए तरलन बा गलन भी कहुए तरलन बा गलन भी कहुए या कौन कहुए से निर्दिष्ट तापमात्रा कहुए गलनांक से कहुए गलनांक कहुए गलनांक से तापमात्रा को आम कौन कहू गलनांक कौन कहू गलनांक। तो देखा दुईटा तरलन कौन आ गलनांक कौन तरलन बा गलन तरल गलन क्या कह जो प्रक्रिया रे कठिन पदार्थ तरल पदार्थ रे परिणत हुए ताहाकू तरलन बा गलन कहा जाए ताहाकू तरलन बा गलन कहा जाए। और नेक्स्ट आसला कौन गलनांक नेक्स्ट आसला कौन गलनांक नेक्स्ट आसला कौन गलनांक गलनांक क्या कहू आम गलनांक क्या कहीदे जो निर्दिष्ट मन रख जो निर्दिष्ट गोटे निर्दिष्ट तापमात्रा रे कठिन तरल पदार्थ रे परिणत हुए ताको आम कहूँ गलनांक। तो तरलन है एक प्रक्रिया यार है गोटे प्रक्रिया तरलन है गोटे प्रक्रिया तरलन है गोटे प्रक्रिया मन रखु तरलन है गोटे प्रक्रिया आ गलनांक है गोटे निर्दिष्ट तापमात्रा तापर आसवा कौन तरल गैसीय तरल गैसीय हवा जिते बड़े कौन बाष्पीकरण और कह स्फुटनांक कह स्फुटनांक कौन कह स्फुटनांक कह स्फुटनांक कह गलनांक स्फुटनांक कह स्फुटनांक। तबे देखिबा कठिन रु तरल गला तरल रु गैसीय तरल रु गैसीय यह भी गोटे ताप शोषी प्रक्रिया कारण ताप देले जाई तरल रु गैसीय पदार्थ को जीव। सेकेंड पॉइंट आसला कौन ना बाष्पीकरण गोटे प्रक्रिया कहला जो प्रक्रिया रे कौन हुए तरल पदार्थ गैसीय पदार्थ रे परिणत हुए मुझे लिखी दूची किंतु आग थर पूरा टोटाल डेफिनेशन देती से हिसाब से लिखबार अच्छी बाष्पीकरण गोटे प्रक्रिया जो प्रक्रिया कौन हुए तरल पदार्थ गैसीय पदार्थ रे परिणत हुए कह जाए बाष्पीकरण। हाँ एटा बाष्पीकरण संगे आउ गोटे अच्छे ये देखीदे बाष्पीभवन बाष्पीकरण और बाष्पीभवन दुईटा अलग अलग प्रक्रिया। देखो बाष्पीकरण माने कौन जो प्रक्रिया रे तरल पदार्थ गैसीय पदार्थ रे परिणत हुए किंतु कौन केउठारे स्फुटनांक रे कौठारे स्फुटनांक ठारे आ जलर स्फुटनांक केते 100 डिग्री सेल्सियस माने जदि 100 डिग्री सेल्सियस रे होची ताहा कहया बाष्पीकरण किंतु किछि स्थान रे कौन हुए 100 डिग्री सेल्सियस रु कम तापमात्रा रे मध्य कौन होते जल बाष्प रे परिणत होय जेपरि कौन पोखरी
किंबा लुगा जो आम सुखाऊ से कौन हुए लेस देन 100 डिग्री रे 100 डिग्री रु कम तापमात्रा रे कौन करूँ आम देखु जे लुगारू जल गुड़िक बाष्प हो जाए जेपरी छाई स्थान रे टिके जो जगह खरा पड़ू न छाई थी से स्थान में कौन होता है लुगा गुड़िक सुखी जाए जोटा कि 100 डिग्री सेल्सियस न हो जल बाष्प आकार में बाहर को चली जाए वायुमंडल को चली जाए ताकू कहू आम बाष्पीभवन आउ जोटा 100 डिग्री सेल्सियस हुए ताकू आम कहू बाष्पीकरण। तो डिफरेंस रही बाष्पीकरण और बाष्पीभवन मध्य। तो स्फुटनांक आसीगला। तो बाष्पीकरण आउटा स्फुटनांक स्फुटनांक कौन यार स्फुटनांक मान है बॉइलिंग पॉइंट बाष्पीकरण है वेपोराइजेशन बाष्पीकरण है VPORISATION वेपोराइजेशन बाष्पीकरण है वेपोराइजेशन आउ तरलन है मेल्टिंग तरलन बा गलन कहते मेल्टिंग आउ गलनांक है मेल्टिंग पॉइंट आम वेपोराइजेशन स्फुटनांक है बॉइलिंग पॉइंट स्फुटनांक है बॉइलिंग पॉइंट कारण जो निर्दिष्ट तापमात्रा रे कौन हुए तरल गैसीय पदार्थ रे परिणत हुए ताकू आम कौन कही स्फुटनांक कही ताकू आम कौन कही स्फुटनांक कही से तापमात्रा को है से तापमात्रा को आम कौन कही से तापमात्रा को आम स्फुटनांक कही था। यहीटा है प्रक्रिया यहीटा है जो अंक लागी से सब तापमात्रा। नेक्स्ट ए गैसीय आम फेरिबा गैसीय को ठंडा कले कौन हम तरल हम गैसीय को ठंडा कले तरल हम। तो या कौन कह यह प्रक्रियाटा है घनीभवन यार प्रक्रिया घनीभवन कहे कंडेनसेशन घनीभवन बा कंडेनसेशन कह जाए शुणी कौन है आमर कौन है जलचक्र कौन ना पोखरी रे थिला पोखरी जल थिला सेटा कौन है सूर्य किरण पाइला सूर्य किरण पाई बाष्प होगी ऊपर को गला ऊपर कौन हम जी अधिक ऊपर को जीवा आमको से ठंडा लगे एटमोस्फियर रे ट्रोपोस्फियर रे। तो से कौन ठंडा जगह गला ठंडा जगह ये गैस गुड़िक कौन है क्षुद्र जल कौन है क्षुद्र जल कौन मिसी से कौन कले बिंदु जल बिंदु तैयारी कला जल बिंदु जिते अधिक भारी हो गला से कौन है तल को खसी पड़ा से वर्षा है। तो यहाँ कौन है या कौन हो जाए तो कह लघुचाप घनीभूत है मेघ घनीभूत है जोटा वर्षा कराए। तो सेठू आसी घनी भवन जहाँ कंडेनसेशन। तो ये लिखा गैसीय तरल गैसीय तरल कौन फास्ट पॉइंट है घनीभवन जो प्रक्रिया रे कौन होता है गैसीय कौन हुई ठंडा हुई कौन हुई ठंडा हुई तरल पदार्थ रे परिणत हुए ताकू घनीभवन कह जाए। एग्जांपल कौन आम रोषेई कला बेले कौन देखू ढांकुणी रे जल बिंदु लगी थाए देखु ना नहीं रोषेई कला बेले कौन हुए ढांकुणी रे जल बिंदु लगी रही था। जल बिंदु गुड़िक आसला कौटू ना से जल बिंदु गुड़िक आम पाइले कौटू ना जो भातर जो थाए ढांकुणी ये लगी थाए। तो यू जो निया दिया जाए गैस जला जाए से कौन हुए ये बाष्प हो बाहर को बाहर आउ एठार ढांकुणी रे लगे जो आम ढांकुणी खोलिकी देखू से बिंदु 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 जल लगी थाए माने यहाँ कौन है जो बिल से ठंडा हो जल बिंदु गुड़िक लगी रहा। तो ये जल बिंदु आम से पाई था। नेक्स्ट घनीभवन एवं जावा कौन तरल तरल कठिन को
तरलरू कठिन तरलरू कठिन कौन तरलरू कठिन होला आम देखियो जलरू बरफ हवा तो जिते आम यहाँ कौन करूँ तरलरू कठिन को जीवा तो से प्रक्रिया कह से प्रक्रिया को कहवा हिमन से प्रक्रिया कह जाए हिमन इंग्राजी में कह जाए सॉलिडिफिकेशन सॉलिडिफिकेशन आउ सब तापमात्रा को कह कौन से तापमात्रा को कह हिमांक हिमांक कह जाए फ्रीजिंग पॉइंट फ्रीजिंग पॉइंट आउ कह जाए फ्रीजिंग पॉइंट तो देखा हिमन कौन लिखा हिमन हिमन कौन जो प्रक्रिया रे कौन हुए तरल पदार्थ ठंडा हुई तरल पदार्थ ठंडा हुई कठिन पदार्थ रे परिणत हुए ताको कहा जाए हिमन और एग्जांपल है जल बरफ हवा एग्जांपल कौन जल बरफ हवा नेक्स्ट आसला हिमांक हिमांक कौन हिमांक वाला फ्रीजिंग पॉइंट हिमांक क्या कह जाए जो निर्दिष्ट तापमात्रा रे कौन हुए तरल पदार्थ ठंडा हुई कठिन पदार्थ रे परिणत हुए ताकू कह जाए कौन हिमांक दुईटा जिन प्रक्रिया हिमन है प्रक्रिया और हिमांक है निर्दिष्ट तापमात्रा से ही तापमात्रा को हिमांक कह जाए से ही प्रक्रिया को हिमन कह जाए कौन जो प्रक्रिया रे तरल पदार्थ ठंडा हुई कठिन पदार्थ रे परिणत हुए से ही प्रक्रिया को हिमन कह जाए जो निर्दिष्ट तापमात्रा रे तरल पदार्थ ठंडा हुई कठिन पदार्थ रे परिणत हुए से ही प्रक्रिया को हिमांक कह जाए हला नेक्स्ट एबे कोन हला आसीबा कठिन रु तरल गला तरल रु गैसीय गैसीय रु पुनी तरल तो रही गला कोन कठिन रु गैसीय हवा केबे देखि जंती प्राय सब लोक देखिथिबे एही प्रकार कोन कह जाए ऊर्ध्वपातन एही प्रकार हम कोन कहू ऊर्ध्वपातन इंग्रजी कह जाए सब्लिमेशन ऊर्ध्वपातन और कठिन रु गैसीय हवा को ऊर्ध्वपातन कह जाए तबे पढ़िबा हमें ऊर्ध्वपातन बा कठिन रु गैसीय एटा इम्पोर्टेंट काफी इम्पोर्टेंट जिनस तो डिटेल भल भल भाव देखु हाँ कठिन रु गैसीय मंदिर जाइछंती कठिन गैसीय कौन ताको कह जाए ऊर्ध्वपातन कौन कह जाए ऊर्ध्वपातन जोटा सीधा सीधा सड़क कठिन पदार्थ रु गैसीय पदार्थ रे परिणत होता है ताको आमे कहि थाउ ऊर्ध्वपातन हला केउ केउ पदार्थ होते माने सीधा सड़क माने तरल को न जाई कठिन रु सीधा कठिन रु कोन बात गैस तरल रु गैस होबा कथा बरफ तरल आइले जल हला जल रु बाष्प हला किंतु नाही कोन सीधा कठिन रु गैस को जीव तो कहे ऊर्ध्वपातन से प्रक्रिया एटा प्रक्रिया हला ऊर्ध्वपातन कौन कौन होता है मंदिर को जाइए देखिए कर्पूर जलांती जो भास्कर भी कहती कर्पूर भी कहती जलैले कौन सीधा कठिन रु गैसीय होता है आहरी यार एग्जांपल है आयोडीन आयोडीन तापर है नाफ्थालीन फिनफ्थालीन NaPHTHALANE नाफ्थालीन और CAMPHOR कंपर ये तीनटा कर्पूर आयोडीन नाफ्थालीन और कंपर ये सब कौन कठिन रु गैसीय अवस्था को सीधा सड़क जाए सीधा सड़क कठिन रु गैसीय अवस्था को जाए यही प्रक्रिया को ऊर्ध्वपातन प्रक्रिया कह जाए तो यहाँ है नेक्स्ट आसला कौन केवे देखी गैसीय रु कठिन हवाटा सीधा सड़क कौन गैसीय पदार्थ रु कठिन पदार्थ हवा
ଗ୍ୟାସୀୟ ରୁ कठिन हवा सीधा सड़क कौन हवा ग्यासीय रु कठिन हवा ताकू भी आम कहू कौन ऊर्ध्वपातन से प्रक्रिया को आम ऊर्ध्वपातन कही था सीधा सड़क मैं तल पदार्थ को न जाई ग्यासीय रु कौन हवा तल हवा तल कठिन जावा कथा किंतु सीधा सड़क कौन हवा ग्यासीय रु कठिन पदार्थ हम या कह जाए ऊर्ध्वपातन तो मैंने सीधा सड़क कठिन रु ग्यासीय हवा कि ग्यासीय कठिन हवा जोटा हेल्ले तार अर्थ प्रक्रिया है ऊर्ध्वपातन है नेक्स्ट कौन कहवा ग्यासीय रु कठिन कह तो यार एग्जांपल है कौन जोटा CO2 अंगारक अम्ल गैस रु कृत्रिम बरफ हवा मन रखु कृत्रिम बरफ हवा हूँ यार उदाहरण कृत्रिम बरफ हवा यार उदाहरण एवं जो पदार्थ गुड़िक ये पदार्थ कहले जो ऊर्ध्वपातन जो होता है जोटा कठिन रु ग्यासीय हुए किंबा सीधा सड़क ग्यास रु कठिन हुए से पदार्थ गुड़िक आम कौन कहू से पदार्थ गुड़िक कहू आम उद्बायी पदार्थ से पदार्थ गुड़िक कह आम उद्बायी पदार्थ तो आज क्लास ये रखा थैंक्स फॉर वाचिंग तो आम कौन करा ये वीडियो को लाइक करंतु शेयर जेतिकी होची आउ सब्सक्राइब करा जाऊ थैंक यू।